हाय गाइस। आज आम एलजी टॉप लोड वाशिंग मशीन प्रेशर सेंसर को मल्टीमीटर किपरि टेस्ट करवा आम आज शिखा। तो फास्ट आम मल्टीमीटर को 200 ohms रे रखिबा। 200 ohms रे रखिलु। 200 ohms रखिकी आम प्रेशर सेंसर रो मझी पिन की छाड़ी जो दीटा पिन अच्छी फास्ट और लास्ट पिन लास्ट पिन रे केते ओम्स आसुचे हम सेटा देखिबा। देखंतु फास्ट और लास्ट पिन रे 21.1 ओम्स शो करूछ। देखंतु 21.1 शो करूची। और जो प्रेशर सेंसर फास्ट लास्ट पिन किसी ओम्स न देखौ थाए ताहले हमें जानिबा प्रेशर सेंसर टी खराब अछि। जदि ओम्स देखौ थाए तामाने हमें जानिबा प्रेशर सेंसर टी भलो अछि हम मल्टीमीटर प्रोसेस अनुसार। तो मल्टीमीटर रे ओम्स देखै कि भी प्रेशर सेंसर भी बहुत खराब बाहरी। तो फास्ट आम मल्टीमीटर रे आम कन्फर्म हवा आमर प्रेशर सेंसर टी भलो अच्छी कि खराब अच्छी। जदि ओम्स देखो न थाए ताहले जानिबा प्रेशर सेंसर टी खराब अच्छी।